एक चिड़िया के बच्चे चार घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से फिर दक्षिण आए। घूम घाम के घर को आए, मम्मी को सब बात सुनाए। देख लिया हमने जग सारा, मम्मी अपना घर है सबसे प्यारा। मम्मी इसी घर में अब हम रहेंगे और अपने खेलेंगे कूदेंगे। मम्मी हमें प्यार करेगी, खूब सारा खाना खिलाएगी। अब खुश हो गए चिड़िया के बच्चे, रहने लगे हंसी वजह से। एक चिड़िया के बच्चे चार घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से फिर दक्षिण आए। घूम घाम के घर को आए, मम्मी को सब बात सुनाए। देख लिया हमने जग सारा, मम्मी अपना घर है सबसे प्यारा। मम्मी इसी घर में अब हम रहेंगे और अपने खेलेंगे कूदेंगे। मम्मी हमें प्यार करेगी, खूब सारा खाना खिलाएगी। अब खुश हो गए चिड़िया के बच्चे, रहने लगे हंसी वजह से। एक चिड़िया के बच्चे चार घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से फिर दक्षिण आए। घूम घाम के घर को आए, मम्मी को सब बात सुनाए। देख लिया हमने जग सारा, मम्मी अपना घर है सबसे प्यारा। मम्मी इसी घर में अब हम रहेंगे और अपने खेलेंगे कूदेंगे। मम्मी हमें प्यार करेगी, खूब सारा खाना खिलाएगी। अब खुश हो गए चिड़िया के बच्चे, रहने लगे हंसी वजह से। एक चिड़िया के बच्चे चार घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से फिर दक्षिण आए। घूम घाम के घर को आए, मम्मी को सब बात सुनाए। देख लिया हमने जग सारा, मम्मी अपना घर है सबसे प्यारा। मम्मी